बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम अस्सलाम। इनका सवाल है कि सर्दी, खांसी, नज़ला के सबब अगर छींक से मुंह में कफ आए तो क्या करें। अगर चाहे तो निगल ले, अगर निगलने की तबीयत ना हो रही हो तो फ़ौरन रुमाल निकाले एक हाथ से और उसे रुमाल में लेके जेब में रख ले, और ये काम जल्दी करे कि अमल कसीर ना हो। अमल कसीर से नमाज फासिद हो जाती है। फ़ौरन करे ये काम और फिर नमाज पूरी करे, बाद में उस रुमाल को बाहर जाकर साफ कर ले, मस्जिद में न गिरे, इसका ख्याल रखें।